सुरक्षा के लिए बनाया गया है। इसमें जब बाइक राइडर हेलमेट पहनकर हेलमेट की बेल्ट लगाते हैं तो उनकी बाइक स्टार्ट होगी। अगर उन्होंने हेलमेट पहना और हेलमेट की बेल्ट नहीं लगाई तो उनकी बाइक स्टार्ट नहीं होगी, क्योंकि हेलमेट में इंडिकेशन सिस्टम का उपयोग किया गया है और हेलमेट में ट्रांसफॉर्मर, रिसीवर और बाइक में रिसीवर का उपयोग किया गया है, जिससे सिग्नल उत्पन्न होता है। वैसे हम चोरों से भी सुरक्षित रख सकते हैं, क्योंकि बिना हेलमेट बाइक स्टार्ट नहीं होगी।